बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है ठीक ही होंगे, खुशबाश होंगे। अल्लाह ताला सबको खुश रखे, आमीन जी। तो दोस्तों, जो मैं आज आपके लिए वीडियो लेकर आई हूँ वो बहुत ही अच्छी है और बहुत ही आपके लिए फ़ायदेमंद होगी, और इसको गौर से ज़रूर सुनिएगा और सारी ज़रूर सुने। तो अगर आप इसको लिखना भी चाहें तो उसके लिए आपको चाहिए, बहुत ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको चाहिए एक कापी पेंसिल। तो जल्दी से आप कापी पेंसिल ले आएँ ताकि हम आपको बताना शुरू करें कि हम क्या बनाने लगे हैं जी। तो जैसा कि आप सबको पता है कि आजकल मौसम कैसा चल रहा है, उसकी वजह से आप सबके गले ख़राब है, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी वगैरह हर एक का यही मसला है। जहाँ भी देखो यही मसला है, किसी को का गला ख़राब है, नज़ला, ज़ुकाम, उसकी वजह से बुखार भी हो जाता है। तो मैंने सोचा कि आज इसी पे ही वीडियो एक छोटी सी बनाई जाए, आपसे छोटा सा मैं नुस्खा शेयर करूँ। मैं भी घर में यही इस्तेमाल कर रही हूँ, मेरे घर में भी ये मसला चल रहा था, तो मैंने ये नुस्खा अपने घर में आजमाया है और काफ़ी अफाका मिला है मुझे। और तो मैं आज आपके साथ वही नुस्खा शेयर करने जा रही हूँ। तो चलें अब करते हैं हम शुरू जी। तो सबसे पहले मैं खांसी के लिए एक नुस्खा बताने लगी हूँ, छोटा सा ही है और बहुत ज़्यादा इस पे पैसे भी नहीं लगेंगे, बहुत छोटा सा नुस्खा है। तो उसके लिए जो चीज़ें आपको चाहिए, सबसे पहले आपने लेने हैं लौंग। आपके गरम मसाले में लौंग होते हैं, आप उससे चंद लौंग निकाल के उसको आपने जला लेना है। बहुत ज़्यादा नहीं जलाना, लेकिन आपने उसको जला लेना है। तो दूसरे नंबर पे आपको चाहिए होगा शहद, जो हर एक घर में मौजूद होता है, तो वो भी आपको बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आपको दूसरे नंबर पे चाहिए शहद, और तीसरे नंबर पे आपने लेना है काला नमक। काला नमक भी हर घर पर मौजूद होता है, तो आपने लेना है काला नमक। तो अब मैं आपको बता देती हूँ कि वो आपने लेना कितना कितना है जी। तो सबसे पहले आपने लौंग को, मैंने जैसे कि आपको पहले भी बताया था कि लौंग को जला लेना है। आपने काफ़ी ज़्यादा, यानी कि थोड़ी ज़्यादा मिकदार में लौंग ले लेने हैं और उसको जला के रख लेना है और उसको सेव कर लेना है आपने। तो फिर हर रात को आपने ये करना है कि हर रोज़ एक चम्मच शहद की आपने लेनी है, और वो जो हमने लौंग जला के रखे थे वो थोड़े से आपने लौंग लेने हैं, मतलब हाफ चुटकी ले लो। एक चुटकी बहुत ज़्यादा हो जाता है, बिल्कुल थोड़ा सा ले लो। और एक चुटकी आपने उसमें काला नमक ऐड कर लेना है। तो आपने एक चम्मच शहद में ये मिला के रात को खा के और सो जाना है, और इंशाल्लाह 100% आपकी खांसी ख़त्म होगी जी। तो जो मैंने आपसे अभी नुस्खा शेयर किया है खांसी वाला, वो आप इसको ज़रूर आजमाएं। और बहुत ज़्यादा आपको, जैसे कि मैंने पहले भी बताया कि बहुत ज़्यादा पैसों की नहीं इसमें लगेंगे, घर से ही आपको ये चीज़ें मिल सकती हैं, बाहर भी नहीं आपको घर से जाना पड़ेगा। और इंशाल्लाह आपको बहुत इससे फ़ायदा होगा। मैं भी इस्तेमाल कर रही हूँ, तो आप लोग भी इस्तेमाल करें और दूसरों से भी ये नुस्खा शेयर करें ताकि दूसरों का भी फ़ायदा हो। तो चलें अब मैं आपसे दूसरा नुस्खा शेयर करती हूँ, वो भी बहुत छोटा सा है। तो वो है नज़ला और ज़ुकाम। जैसा कि आप सबको पता ही है, आप सबको नज़ला और ज़ुकाम बहुत ज़्यादा है इन दिनों में। तो चलें मैं वो भी बताती हूँ अब आपको उसके लिए क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत है जी। तो सबसे पहले इसके लिए आपको चाहिए सत पुदीना। आप ये सोच रहे होंगे सत पुदीना कहाँ से मिलेगा, तो ये हम आपको बताते चले कि सत पुदीना पंसार की शॉप से मिलेगा, ये आपने ले लेना है। और दूसरे नंबर पे आपने लेना है कफूर। सत कफूर, ये अगर आप, मेरे ख्याल में आप साथ साथ नोट करते जाएं, मैं आपको दोबारा से बता देती हूँ। ये भी नुस्खा काफ़ी हद तक अच्छा है और बहुत ही फ़ायदेमंद है। फिर से मैं आपको बता देती हूँ, आपको चाहिए सबसे पहले सत पुदीना और सत कफूर। तो तीसरे नंबर पे आपने लेना है सत अजवाइन। तीसरे नंबर पे क्या लेना है? सत अजवाइन। इन तीनों को आपने हम वज़न लेना है, मतलब कि जितना, अगर आपने जितना भी लेना है, इन तीनों चीज़ों को आपने हम वज़न लेना है जी। तो ये तीनों चीज़ें आपने हम वज़न ले लेनी है, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया, इन तीनों चीज़ों को आपने हम वज़न लेना है। और इनको आपने
आपस में मिक्स कर लेना है तीनों चीज़ों को। और इनको अपने अपने नोज़ या नाक और गले पे आपने इनको मसाज करना है। 5 से 10 मिनट के लिए आपने नोज़ और गले पे मसाज करना है, और ये मसाज भी आपने रात को सोते वक्त ही करना है। जी, तो ये चीज़ें आपको इस्तेमाल करके, ये नुस्खा इस्तेमाल करके आपको बहुत ज़्यादा फ़र्क मिलेगा इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तो जी, तो उम्मीद है कि मेरे नुस्खे आपको अच्छे लगेंगे, आप ज़रूर आज़माएँगे और दूसरों को भी ज़रूर बताएँ, क्योंकि ये मसला आजकल बहुत चल रहा है। तो मेरी यही कोशिश है कि मैंने भी बहुत से लोगों को वैसे भी बताया है, तो मैंने ये भी सोचा कि मैं चलो यूट्यूब पे भी ये बता दूँ, ताकि और भी लोग देख सकें और इस बात को जान सकें कि कैसे हम घर पर इन चीज़ों से, घर की चीज़ों से ही या थोड़ी थोड़ी चीज़ों से हम मेडिसिन से दूर रह सकते हैं। यानी कि ये मेडिसिन तो नहीं है, लेकिन खुद की बनाई हुई चीज़ें आप, यानी कि अगर कोई चीज़ असर कर जाए, आपको फ़ायदा दे, तो वो ज़्यादा बेहतर है। चलें फिर, अब उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। इजाज़त दीजिए, दुआओं में याद रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।